أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وقال في موضع آخر واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. محترم دوستو اور ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم اور احسان ہے کہ اللہ کی توفیق اور مدد سے ہم اور آپ رمضان کا بابرکت مہینہ گزار رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کیجئے کہ اللہ خیر و خوبی کے ساتھ اسے گزار دے. گزشتہ دو دن جو پارہ پڑھا گیا، جس میں 13واں پارہ اور 14واں پارہ تلاوت کیا گیا قیام اللیل میں تراویح کی نماز میں، جس میں تقریباً 5 سورتیں سماعت کی گئی ہیں، دونوں پارے ملا کر 5 سورتیں پڑھی گئی ہیں. سورہ یوسف جس کا کچھ حصہ باقی تھا وہ مکمل ہوتا ہے، پھر سورہ رعد مکمل پڑھی گئی، سورہ ابراہیم پڑھی گئی جو 13واں پارے میں ہے، اس کے بعد سورۃ الحجر اور سورۃ النحل، یہ دونوں سورتیں 14واں پارے میں ہیں. ان دونوں پاروں میں بڑی اہمیت کی حامل چیزیں ہیں اور بڑی گراں قدر نصیحتیں ہیں، لیکن چونکہ ہم جانتے ہیں ہمارے پاس وقت بہت مختصر ہوتا ہے، ساری باتوں کا احاطہ ممکن نہیں ہے، اور بلکہ یہ ایسا اتفاق ہوا ہے کہ ایسی کئی آیتیں پڑھنے کے بعد میں خود حیران رہ گیا ہوں کہ کون سی آیت لوں کون سی نہ لوں، کیونکہ ان دونوں پاروں میں بڑی اہم اہم باتیں آئی ہیں، بہت اچھے اچھے مضامین ہیں. ابھی میں یہاں جو لکھا تھا میرے سامنے نوٹس، بلکہ اور کچھ پڑھ رہا ہوں تو کچھ اور باتیں ذہن میں آ رہی ہیں، ایسی ایسی چیزیں ہیں. میں ابھی ایک آیت جو بھی آپ کے سامنے بعد میں پڑھا ہوں اس سلسلے میں ایک بات بتا کر بات آگے بڑھاتے ہیں. ہم قرآن مجید سورہ حجر کی آیت ہے اور آخری آیت ہے. اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، کہ اے نبی آپ اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے رہیے موت آنے تک. یہاں دیکھیں اللہ تبارک و تعالی نے کیا فرمایا ہے، اس سے پہلے کی آیت میں وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يُؤْذِيكَ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ. اے نبی ہم جانتے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے، اللہ کا انداز دیکھیے کیا نرالا انداز ہے، اللہ اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہا ہے اے نبی ہم جانتے ہیں کہ یہ مشرکین یہ کفار جو آپ سے کہتے ہیں آپ کے بارے میں کہتے ہیں، ہمیں پتہ ہے آپ کو بہت تکلیف ہو رہی ہے، آپ کا سینہ تنگ ہو رہا ہے، نبی ہم جانتے ہیں، اب ہم تمہیں علاج بتا رہے ہیں کہ ان کی باتوں سے جو تکلیف ہو رہی ہے آپ کو سکون کیسے ملے گا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اے نبی آپ فسبح بحمد ربک، اپنے رب کی حمد کرتے رہیے، تسبیح بیان کرتے رہیے، وَكُم مِّنَ السَّاجِدِينَ اور سجدے کرتے رہیے، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے یہاں تک کہ موت آ جائے. یعنی کیا کہا جا رہا ہے یہاں، نصیحت جو ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کی جا رہی وہ یہ ہے میرے بھائی کہ عبادت، نیکی، نمازیں جو بھی آپ کرتے ہیں یہ اس جذبے سے کریں کہ زندگی کی آخری سانس تک کریں گے.
बहुत अफसोस हो रहा है, बहुत दुख हो रहा है, बहुत तकलीफ़ हो रही है कि हम मुसलमान अपने आप को कहते हैं, हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, लेकिन मेरे भाई आप देखें सिलसिला आगे बढ़ रहा है रमज़ान का। बड़ी खुशी होती है उस वक्त जब रमज़ान का आगाज़ होता है और मुसलमान अपना जोश दिखाते हुए मस्जिदों को फुल कर देते हैं, मस्जिदों को भर देते हैं, बड़ी खुशी होती है। लेकिन वहीं ये खुशी हमारी ज़्यादा देर बाकी नहीं रहती है। हफ्ता अशरा गुज़रने के बाद ये खुशी धीरे धीरे गमी में तब्दील होती चली जाती है कि ये कैसे मुसलमान हैं जो सिर्फ़ एक हफ़्ता 10 दिन तक के लिए अल्लाह से जुड़ना चाहते हैं, ये रमज़ानी मुसलमान बनना चाहते हैं, रब्बानी मुसलमान बनना नहीं चाहते हैं। अफसोस होता है, हम यहाँ रोज़ाना हम देखते हैं क़ियामुल लैल की जो तादाद हमारी होती थी पहले, आहिस्ता आहिस्ता वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। मेरे भाई ये रमज़ान का महीना इबादतों का महीना है, कोई खेल तमाशे का महीना नहीं है, दुनिया वालों को दिखाने का महीना नहीं है कि मैं चंद दिन आया इबादत किया, नहीं। मेरे भाई मुस्तकिल इबादत करो, जज्बे के साथ इबादत करो। बहुत सारी बातें कही जा सकती हैं लेकिन हमें खुद अच्छा नहीं लगता है, मुनासिब भी नहीं मालूम होता है कि आप बड़े लोग हैं, समझदार लोग हैं, मुसलमान हैं आप, और मुसलमान समझदार होता है, उसे ज़्यादा गुफ्तगू करने की ज़रूरत नहीं होती है, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं होती है, वो इशारे में सारी बातें समझ लेता है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जो कुछ हमारे पास अय्याम बचे हैं मेरे भाई, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा क़ियामुल लैल को तरजीह दें, अल्लाह की इबादत करें, कुरान की तिलावत करें, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को उसकी तौफीक अता फ़रमाए। मोहतरम भाइयों, मैंने आपके सामने जो आयत पढ़ी है ये सूरह इब्राहिम की आयत है। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने, बल्कि इस सूरह में भी और आगे की सूरतों में भी अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी अजीब अजीब निशानियों का जिक्र किया है और बड़ी बड़ी गिरा कदर निशानियों का तस्करा किया है, नेमतों का जिक्र फरमाया है। इस आयत में भी जो मैंने पढ़ी है आपके सामने, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुछ अजीम निशानियों का जिक्र किया है। कहा वसख्खर लकुमुश्शम्स वल क़मरा दाइबैन वसख्खर लकुमुल लैला वन नहार, कि हमने तुम्हारे लिए सूरज को भी मुसख्खर कर दिया है और चाँद को भी तुम्हारे ताबे कर दिया है। जो ये मुसलसल चलते रहते हैं, हरकत में रहते हैं, यानी सूरज हो या चाँद हो, ये कभी भी खिलाफ वर्जी नहीं करते, ये अल्लाह ने तुम्हारे लिए बनाए हैं और ये सब अपने काम पर अपने लगे हुए हैं, अपने वक्त पर ये अपना काम करते रहते हैं। उसके बाद कहा वसख्खर लकुमुल लैला वन नहार, और तुम्हारे लिए रात और दिन को भी तुम्हारे ताबे कर दिया है। वआताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमू, और जो कुछ तुमने अल्लाह से सवाल किया अल्लाह तबारक व तआला ने सब कुछ तुम्हें अता कर दिया। वइन तउद्दु निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो, शुमार करना चाहो, तो शुमार नहीं कर सकते हो, नहीं गिन सकते हो। मेरे भाइयों, यहां देखें, मुझे जो आज आपके सामने बात रखनी है, जो बतानी है, जो शायद का इंतखाब हुआ है, उसमें एक बहुत बड़ी बात बताई जा रही है। सूरज और चांद जहाँ अल्लाह ताला की बहुत बड़ी निशानी है, वहीं पर अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी बड़ी निशानियों में लैलो नहार को भी ज़िक्र किया है, यानी रात और दिन को भी ज़िक्र किया है कि रात और दिन ये भी अल्लाह की अजीम निशानियों में से हैं, बड़ी निशानियों में से हैं। क्या मतलब है इसका? रात और दिन का मतलब क्या है? रात और दिन जब ये गर्दिश करते रहते हैं, माहो साल जब गुज़रते हैं, तो यही ज़माना कहलाता है। हम कहते हैं ना, जब माहो साल गुज़रते हैं, एक ज़माना वो था जो गुज़र गया, हम कहते हैं अपनी गुफ्तगू में। तो ये जो लैलो नहार है, रात और दिन, इसी से ज़माना बनता है और ज़माना सालों से बनते हैं, ज़माना सालों से बनता है और साल महीनों से बनता है और महीने हफ्तों से बनते हैं और हफ्ते दिनों से बनते हैं और दिन घंटों से बनता है और घंटे मिनट से, मिनट सेकंड से बनते हैं। यानी एक एक लम्हे का वक्त, एक एक सेकंड का वक्त जब ये गुज़रता है, तो ये सेकंड मिनट में तब्दील होता है, ये मिनट घंटे में तब्दील होता है, घंटा दिन में तब्दील हो जाता है और दिन हफ्तों में बदल जाते हैं, हफ्ते महीनों में, महीने साल में बदल जाते हैं, और फिर ये गर्दिश ऐसी
ہوتی ہے کہ اسی کو ہم زمانے سے تعبیر کرتے ہیں۔ تو میرے بھائی آج اس آیت کی روشنی میں جو سب سے اہم نقطہ سمجھ میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عظیم نشانیوں میں سے وقت کو گنایا ہے۔ وقت یہ بہت بڑی شے ہے، بہت قیمتی شے ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنی بڑی نشانیوں میں ذکر کیا ہے۔ میرے بھائی آپ جانتے ہیں، آپ ایسے بہت سارے اقوال ہوں گے دانشوروں کے جو آپ جانتے ہیں وقت کے تعلق سے، بڑے بڑے لوگوں نے کیا کہا ہے، جیسے آپ لوگ خود کہتے ہو آج کا کام، آج کا کام ایک سال بعد کرو، ہاں آج کا کام کل پر نہ ٹالو، ایسا کہا جاتا ہے نا، اور یہ بھی کہتے ہو گیا وقت ہاتھ آتا نہیں، کل جو کرنا ہے آج کرو، آج جو کرنا ہے ابھی کرو۔ یہ سارے الفاظ ہم اپنی زندگی میں دہراتے رہتے ہیں، بلکہ بعض لوگوں نے کہا وقت کے بارے میں کہ ٹائم از گولڈ، وقت سونا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں سونا مت کہو وقت کو، سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہوتا ہے وقت، کیونکہ سونا ایک بار اگر گزر جائے، ضائع ہو جائے تو سونے کو دوبارہ خریدا جا سکتا ہے، لیکن اگر وقت گزر جائے تو اسے خریدا نہیں جا سکتا۔ اس لیے وقت بہت زیادہ قیمتی ہے، بہت زیادہ قیمتی ہے۔ اور اسی طریقے سے عربی زبان میں بھی ایک مقولہ بہت مشہور ہے، ان الوقت کا سیف ان لم تقطعہ یقطعک، وقت تلوار کی دھار ہے، تلوار کی مانند ہے، اگر تم اسے نہیں کاٹو گے وقت تمہیں کاٹ دے گا، یعنی تمہارا وقت ضائع ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، پھر تم کافی افسوس ملو گے۔ طبرانی کی روایت میں ایک حدیث آتی ہے، لکھتے ہیں وہ حدیث نقل کرتے ہیں کہ لیس تحسر اہل الجنۃ علی شیء الا علی ساعۃ مرت بہم لم یذکر اللہ عز و جل فیہا، کہ جب جنتی بندے جنت میں چلے جائیں گے اور جنت میں جانے کے بعد، جنت کی نعمتوں کو پانے کے بعد، انہیں کسی بھی چیز پر حسرت نہیں ہوگی، تمنا نہیں ہوگی، لیکن اس لمحے پر حسرت ہوگی، اس وقت پر حسرت ہوگی، اس وقت کو یاد کریں گے جس وقت کو انہوں نے اللہ کی یاد کے بغیر دنیا میں گزارا ہوگا۔ میرے بھائی کتنی بڑی بات ہے یہ، وہ لمحہ، وہ وقت جو ہم اللہ کو یاد کیے بغیر گزار دیتے ہیں، ہمارے پاس اہمیت نہیں، نہ جانے موبائل لے کر کتنے اوقات ہم یوں ہی ضائع کرتے ہیں، برباد کرتے ہیں اپنے اوقات کو، لیکن کل جنت میں جب اللہ تعالیٰ نعمتیں عطا کرے گا تو ایک ایک لمحہ یاد آئے گا وہاں پر، ایک ایک منٹ یاد آئے گا وہاں پر، کہ کاش ہم نے اس منٹ کو ضائع نہ کیا ہوتا تو آج جنت میں ہمارا درجہ کچھ اور ہوتا۔ تو میرے بھائیوں کہنے کا مطلب یہ ہے، خاص طور پر چونکہ رمضان کی مناسبت ہے، رمضان کا ببرکت مہینہ نصیب ہوا ہے، اس کی حفاظت کر لو، اس کی قدر کر لو، اور آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے، بتانے اور سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں قسم کھائی ہے، وقت کی قسم کھائی، وقت کے بعض اجزاء کی قسم کھائی ہے، جیسے والعصر قسم ہے زمانے کی، قسم ہے عصر کے وقت کی، والفجر قسم ہے فجر کے وقت کی، واللیل اذا یغشا والشمع والضحا واللیل اذا سجا واللیل اذا یغشا والنار اذا تجلا، ایسی کتنی آیتیں آپ کو نظر آئیں گی جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قسمیں کھائی ہیں وقت کی، کہ صبح کے وقت کی قسم ہے، چاشت کے وقت کی قسم ہے، رات کی قسم ہے، دن کی قسم ہے۔ سبحان اللہ، آپ اندازہ لگا لیں کہ اللہ تبارک و تعالی اللہ کیا بتانا چاہتا ہے، ان اوقات کی قسمیں کھا کر کے اللہ تبارک و تعالی بتانا چاہتا ہے کہ وقت کی قدر و قیمت کو سمجھو، تمہیں جو 60 سال ملے ہیں، 70 سال کا وقت جو ملا ہے، اسے غنیمت جاننا اور اس کا صحیح استعمال کرنا۔ یہ قسمیں کھا کر کے اللہ تبارک و تعالی ہمیں وقت کی اہمیت کو بتا رہا ہے۔ اور ایک بنیادی نقطہ میں آپ کو بتاؤں کہ وقت کو اللہ تبارک و تعالی نے مقصد تخلیق سے جوڑ دیا ہے، وقت کی اہمیت کے پیش نظر کہ وقت کتنی اہمیت کا حامل ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالی نے مقصد تخلیق سے جوڑ دیا ہے۔ اب میرا آپ سے سوال ہے، مقصد تخلیق کیا ہے ہمارا؟ اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے؟ کسی کو پتا ہے؟ جزاکم اللہ احسنتم، کہا اللہ تعالی نے وما خلقت الجن والانس الا
लियाबुदून, मैंने अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है इंसानों को। अब आप यहाँ देखें कि वक्त को अल्लाह ने कैसे जोड़ा है मकसद तख्लीक से। इबादत हम करते हैं, मिसाल के तौर पर हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, नमाज को अल्लाह तबारक व तआला ने वक्त से कैसे जोड़ा है। कुरान मजीद में अल्लाह ने कहा इन सलात कानत अलल मुमिनीन किताबं मौकूता, कि नमाज को अल्लाह तबारक व तआला ने मुकर्ररा वक्तों में फ़र्ज़ किया है। जिसका जो वक्त है उसी वक्त वो पढ़ना है। जहर का वक्त, असर, मगरिब, इशा, फजर, जो वक्त अल्लाह तआला ने मुतय्यन किए हैं उन्हीं अवकात में उस नमाजों को पढ़ना है। ये इससे पता चलता है कि इबादतों को अल्लाह ताला ने वक्त से जोड़ दिया है। अच्छा, रमजान के महीना गुजार रहे हैं ना, रोजा रख रहे हैं, इसको भी अल्लाह ताला ने वक्त से जोड़ दिया है। कैसे? प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं सोमो लिरुयतिही व अफ्तिरु लिरुयतिही, कि तुम चांद देख करके रोजा रखा करो और चांद देख करके इफ्तार किया करो। यानी चांद देखने का वक्त जब हो चांद देखो, उसके बाद वक्त शुरू होता है रोजा रखने का। पूरा एक महीने का वक्त मिलता है आपको रोजा रखने का। ये भी अल्लाह ताला जो इबादत है रोजे की, इसे भी अल्लाह तबारक व ताला ने वक्त से जोड़ दिया है। और ये हमें समझाना चाह रहा कि देखो वक्त बहुत बड़ी चीज है, तुम्हारी जिंदगी में उसकी हिफाजत कर लेना। उसके बाद जकात हम अदा करते हैं ना मेरे भाई, जकात को भी अल्लाह तबारक व ताला ने वक्त से कैसे जोड़ा है। आपको मालूम है जकात जब एक मुसलमान पर फर्ज होती है तो उसकी दो शर्तें हैं। दो शर्त जब पाई जाती है तो ज़कात फ़र्ज होती है। सबसे पहली शर्त यह होती है कि आपका माल निसाब तक पहुंच जाए, आपके पास जो माल है वो इतनी मिकदार में हो जाए जिस पर शरीयत मुतय्यन करती है कि इतना माल हो जाएगा तो आपको ज़कात निकालनी है। तो पहली शर्त यह है कि आपके पास माल निसाब को पहुंच जाए। और दूसरी शर्त क्या है ज़कात फ़र्ज होने की, कि वो माल जो आपके पास जमा हुआ है उस पर एक साल का वक्त गुजर जाए। एक साल का वक्त गुजरेगा तब उस पर जकात वाजिब होगी, वरना जकात वाजिब नहीं होगी। यहां भी अल्लाह ताला ने जकात जैसे फरीदे और जकात जैसी इबादत को भी वक्त से जोड़ दिया है। हम लोग हज करते हैं, अल्लाह तबारक व ताला बहुत से लोगों को हज की सआदत अता किया है। जो लोग हज करके आए हैं वो जानते हैं कितनी बड़ी इबादत है वो, कितना लुत्फ आता है वहाँ, कितना मज़ा आता है वहाँ। जो एक बार चले गए हैं वो दोबारा जाने के लिए मचल रहे हैं, और जो नहीं गए हैं वो जाने के लिए सोच रहे हैं, तड़प रहे हैं, वो जगह ही ऐसी है। तो अल हज अशहरुम मालूमात, अल्लाह ने फरमाया कि हज के अय्याम भी मुतय्यन हैं, हज के औकात और हज के दिन भी तय हैं। अल्लाह ताला ने हज को भी वक्त से जोड़ दिया है, सुभान अल्लाह। ज़कात के ताल्लुक से एक बात और, कि माल की ज़कात जब निसाब को पहुंच जाए तो साल गुजरना चाहिए, लेकिन जो खेती बाड़ी की ज़कात होती है ना, जब जो अनाज और गेहूं गल्ले की जो ज़कात होती है उसके बारे में क्या कहा गया, वातु हक्कहु यौमा हसादिही, जिस दिन उसकी कटाई होगी उसी दिन उसकी ज़कात निकाली जाएगी, उसी वक्त निकाली जाएगी। यह भी अल्लाह ने कुरान मजीद में जिक्र फरमाया है। और हम अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, तस्बीह बयान करते हैं, अल्लाह ने इसको भी कैसे वक्त से जोड़ा है। आप देखो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़िक्रुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहू बुकरतन वासीला, अल्लाह की तस्बीह बयान करो सुबह के वक्त भी और शाम के वक्त भी। ऐसे में अभी कितनी आयतें आपको सुनाऊं, कितने इस्तदलाल करूं, कि पूरा कुरान भरा पड़ा है, जिससे पता चलता है कि वक्त कितनी ज्यादा अहमियत है। और यहां पर बुनियादी नुक्ता यह समझकर चलें कि अल्लाह तबारक व तआला ने इबादतों को वक्त से जोड़ दिया है। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीसें बयान फरमाई हैं, क़यामत के दिन से हमें डराया है। उन्हीं हवालों से एक बात ये भी बयान फरमाई है कि ला तज़ुल क़दम इब्ने आदम, के बनी आदम के कदम क़यामत के दिन नहीं हिलेंगे, वो हिल नहीं सकते जब तक के वो चार या पांच सवालों के जवाब ना दे दें। यानी जब तक के ये जवाब नहीं आएगा, तुमने अपनी पूरी उम्र कहाँ गुजारी, 60 साल का वक्त, 70 साल का वक्त, 80 साल का वक्त तुम्हें
दिया गया था, तुमने उसका इस्तेमाल कहाँ किया, कैसे किया, और फिर खसूसियत के साथ जवानी का मरहला, जवानी के वक्त के बारे में सवाल होगा कि जवानी का वक्त बड़ा हट्टा कट्टा होता है, तंदुरुस्त होता है आदमी, बड़ा दंदनाता फिरता है, बहुत बड़े बड़े काम अंजाम देता है, तो ये जवानी के मरहले को तुमने कहाँ गुजारा। ऐ मेरे जवानों, याद रखो ये बहुत बड़ी नियमत अल्लाह ने अता फरमाई है, इस नियमत का सही इस्तेमाल करो, वरना जवानी भी दुनिया से चली जाएगी, ये जवानी भी खत्म हो जाएगी, लेकिन कल कयामत के दिन अल्लाह के सामने जब जवाब देना पड़ेगा तो कफे अफसोस मलोगे। इसलिए इस महीने में खास तौर पर और इसके अलावा भी जवानी के अय्याम को गनीमत जान करके ज्यादा से ज्यादा रब की बंदगी करने की कोशिश करो। मैं आपके सामने एक वाकया सुनाना चाहता हूं मेरे भाई, कि आज हमारे पास देखिए अभी शेख मोहतरम ने आपके सामने कहा कि जो दर्स होता है उसके लिए आप लोग वक्त नहीं निकाल पाते हैं, और अगर निकालते हैं तो शायद बेतवज्जुही से सुनते हैं या कुछ लोग आराम कर लेते हैं। मेरे भाई, इल्म हासिल करना और ये दुरुस्त, जैसे मैंने इसके पहले भी कहा है कि ये सब सुनना चाहिए, और माशाल्लाह आपकी तादाद अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी है भी, आप लोग सुन भी रहे हैं और सुनते भी हैं। चीदा चीदा लोग जब अल्लाह के क़याम से, अल्लाह के सामने क़याम से लोग गफलत बरतते हैं तो जाहिर है सुनने सुनाने से भी गफलत बरतेंगे। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपके पास उलमा आते हैं, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, बड़े बड़े उलमा आते हैं, जुमा के खुतबे देते हैं, दुरूस और मुहादरे पेश करते हैं, आपको इल्म से फैजयाब करते हैं, लेकिन एक ज़माना था मुहद्दिसीन का, एक ज़माना था सलफ़े सालिहीन का, जो इल्म हासिल करने के लिए मेरे भाइयों कितनी मुश्किलात का सामना करते थे, तड़पते थे, वो परेशान रहते थे कि इल्म कैसे हासिल होगा। ये बकी इब्ने मखलद एक बड़े मुहद्दिस हैं। बकी इब्ने मखलद, आप इनके बारे में जानते कि नहीं, शायद न जानते हों, और अगर न जानते हों तो सुन लें। बकी इब्ने मखलद ये अंदलुस से बगदाद आते हैं पैदल सफ़र करके, अंदलुस से बगदाद आते हैं पैदल सफ़र करके, महीनों का सफ़र पैदल सफ़र करके बगदाद पहुँचते हैं, और वहाँ पहुँचने के बाद वो किस नीयत से आते हैं कि उस वक्त के इमाम कबीर इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह से इस्तेफादा करेंगे, उनसे इल्म हासिल करेंगे। लेकिन वहाँ पहुँचने के बाद ये पता चला कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह हुकूमत की नज़र में हैं, वो नज़र बंद हैं, उन्हें ये इजाज़त नहीं है कि किसी को दीन सिखाएँ, किसी को फैज़ पहुँचाएँ, और उनसे कोई मिल भी नहीं सकता है इल्म दीन हासिल करने की गरज से। लिहाजा जब बकी इब्ने मखलद वहां पहुंचते हैं, जब ये मंजर देखते हैं, ये माहौल देखते हैं और ये बात सुनते हैं, बहुत परेशान हो जाते हैं, बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। आखिरकार बड़ा तफसीली वाकया है, एक मरतबा क्या हुआ, बकी इब्ने मखलद मेरे भाई गौर करना यहां जो बताने जा रहा हूं, बकी इब्ने मखलद फकीराना लिबास पहनते हैं, भेष बदलते हैं, फकीराना पोशाक पहनते हैं, और हाथ में कशकोल लिए जैसे एक भिखारी जब भीख मांगने के लिए दरवाज़ों पर जाता है, आवाज़ लगाता है कि मेरी मदद करो, ऐसे ही बकी इब्ने मखलद आवाज़ लगाते हुए इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह के दरवाज़े पर पहुंचते हैं, उन्हें दस्तक देते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं। अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह जब दरवाजे से बाहर निकलते हैं तो ये बकी इब्ने मखलद मुख्तसर वक्त में अपना तआरुफ़ कराते हैं कि मैं फ़लाँ इब्ने फ़लाँ हूँ, फ़लाँ जगह से आया हूँ, आपसे इस्तेफादा करने के लिए आया हूँ, आपसे इल्म हदीस के लिए आया हूँ। इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, शायद तुम्हें मालूम होगा कि मुझे ये फ़िल वक्त इजाज़त नहीं है। बकी इब्ने मखलद कहते हैं, मुझे पता है, लेकिन मैं जब आ गया हूं तो मुझे किसी भी तरीके से आपसे इल्म हासिल करना है। कैसे करोगे? इमाम अहमद बिन हम्बल कहते, कैसे करोगे मेरे भाई? कुर्बान जाइए, बकी इब्ने मखलद पर वो जवाब देते हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल से कहते हैं कि देखो, मैं आज एक फकीराना लिबास में आया हूँ, आपसे मुलाकात कर रहा हूँ, एक मिनट दो मिनट का जो वक्त, जो मैं वक्त की बात कर रहा हूँ, एक मिनट दो मिनट का जो वक्त मुझे मिल रहा है, इस मुलाकात में मैं आपके पास ऐसे ही फकीराना लिबास पहन कर आऊँ
आऊंगा और इसी अंदाज में आऊंगा, और एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट का जो भी वक्त लगता है उसी वक्त में तुम मुझे कोई एक हदीस सुना देना, कोई एक जुमला बता देना, मैं वो सीखकर चला जाऊंगा और ये सिलसिला मेरा ऐसे ही बराबर रहेगा, मैं आता रहूंगा। अल्लाह अकबर। बकी इब्ने मखलद ऐसे ही हर दिन उनके पास जाते थे, फैजियाब होते थे, सीखते थे। एक वक्त ऐसा आ गया आहिस्ता आहिस्ता कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्ला पर लगाई गई पाबंदी हटा दी गई। अब इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्ला खुलेआम अपनी मसनद लगाए हुए हैं और हदीस का इल्म बांट रहे हैं, सारे शागिर्द मौजूद हैं, और उन्हीं शागिर्दों में उनको बकी इब्ने मखलद भी नजर आ जाते हैं। तो ये इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्ला बकी इब्ने मखलद का चेहरा देख करके मुस्कुरा उठते हैं और सबसे कहते हैं कि लोगों, शागिर्दी अगर इख्तियार करना चाहते हो, अगर शागिर्द बनना चाहते हो, अगर इल्म का ज़ौक और शौक रखना चाहते हो तो बकी को देखो, बकी से सीखो, बकी ने इल्म कैसे हासिल किया है। तो मेरे भाइयों, कहने का मतलब ये है कि हमारे सलफ इल्म हासिल करने के लिए बड़ी मेहनतें की हैं उन्होंने, बड़ी कुर्बानियाँ दी उन्होंने, लेकिन मेरे भाई आज हम कितना वक्त लगाते हैं, कितना वक्त देते हैं, हमें सोचना चाहिए। ये इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ना, जानते हैं आप, इमाम मुस्लिम बुखारी के बाद सबसे सही किताब वही है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह बेचारे एक हदीस की रिसर्च कर रहे हैं, तहकीक कर रहे हैं आप, और बगल में खजूरों से भरी एक टोकरी रखी हुई है, आप हदीस भी पढ़ रहे हैं और खजूर भी खा रहे हैं, हदीस पढ़ रहे हैं, खजूर खा रहे हैं, और अल्लाह अकबर, वो हदीस की तहकीक में इस कदर खोए हुए थे कि खजूर इतनी ज़्यादा खा ली जो मकदार से ज़्यादा हो गई, और अल्लाह अकबर, वो खजूर आपके लिए नुकसानदह साबित हो गई और वही खजूर आपकी मौत का सबब बन गई। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात जानते हैं कैसी हुई है? वो खजूर खाकर हुई है, खजूर जो मिकदार से ज़्यादा खा ली, और सिर्फ इस वजह से कि प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों के मुताले में गर्क थे और उन्हें पता भी नहीं चल सका कि मैं खजूर खा रहा हूँ और कितना खा रहा हूँ। होता है ना, कभी कभी आदमी किसी वहम में रहता है, किसी ख्यालों में रहता है और सामने कोई चीज़ पड़ी होती है, खाता चला जाता है, पता ही नहीं चलता है ना। ऐसे ये खोए हुए थे हदीसों में, अल्लाह अकबर। और हमारे सलफ़ में मेरे भाई आता है, सलफ़ के बारे में उन्होंने अपना वक्त लिखने में, लिखाने में, पढ़ने में, पढ़ाने में गुजारा। ये इब्ने जौज़ी रहिमहुल्लाह हैं, इनके बारे में आता है कि इन्होंने इस कदर लिखा, इतना लिखा, अल्लाह अकबर। अहले इल्म बयान करते हैं इन्होंने जितनी किताबें लिखी हैं, हमारे पास उतना वक्त नहीं है कि उनकी किताबों की सिर्फ फहरिस्त पढ़ सकें, फहरिस्त पढ़ सके, इतना वक्त हमारे पास नहीं है, हम निकाल नहीं पाएंगे कि उनकी किताबों की फहरिस्त पढ़ें। उन्होंने इतनी किताबें लिख दी हैं, उसका अंदाज़ा आप इससे लगाएं कि उस ज़माने में जब लिखा जाता था तो इस तरह तरक्की याफ्ता पेन नहीं था, लकड़ी का कलम बनाया जाता था तराश करके, कहते ना कलम दवात मशहूर है ना, हम लोग जानते हैं, लकड़ी को छील कर तराश कर कलम बनाया जाता था, उससे लिखते थे वो। अब जब लकड़ी को तराशा जा रहा है, छीला जा रहा है, छिलके निकल रहे हैं, तो अब्दुर्रहमान इब्ने जौज़ी रहिमहुल्लाह ने क्या किया, एक खादिम मुकर्रर किया कि जो छिलके निकल रहे हैं उन छिलकों को जमा करो, एक खादिम को मुकर्रर कर दिया। जैसे हम लोग पेंसिल है ना, आज की पेंसिल जब छिलते छिलके निकलते कि नहीं निकलते, ऐसे ही जब कलम बनाया जाता था छिलके निकलते थे, तो एक खादिम को मुकर्रर किया कि तुम छिलके जमा करो और मैं लिखता जाऊंगा। अल्लाह अकबर, पूरी ज़िंदगी लिखा उन्होंने, पूरी ज़िंदगी लिखा, अपना पूरा वक्त अल्लाह के दीन के लिए वक्फ कर दिया, इतना लिखा मेरे भाई। जब वक्त करीब आया दुनिया से जाने का, तो पता करना चाहा खादिम से कि जो कुछ छिलका जमा हुआ है कितनी मकदार में है, ज़रा पता लगाया जाए। अल्लाह अकबर, मेरे भाई छिलका जमा होते होते कितना जमा हो गया था जानते हैं? पूरा एक कमरा भर गया था छिलकों से, पूरा एक घर भर गया था छिलकों से। अब्दुर्रहमान इब्ने जौज़ी रहमहुल्लाह ने जब वो छिलके देखे तो कहा, क्या लोगों, ये छिलके तुम देख रहे हो, ये मेरी ज़िंदगी का सरमाया है।
अब जब मेरी वफात हो जाए, जब मेरी मौत हो जाए और मुझे गुसल देने के लिए पानी गर्म करना हो तो किसी और चीज़ को तलाश नहीं करना, इन्हीं छिलकों को जला करके इन्हीं पर पानी गर्म करके मुझे गुसल देना। हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला मेरी इसी खिदमत को देख कर मेरी मगफरत फरमा दे। ऐसी खिदमत की हमारे उलमा ने, हमारे सलफ सालिहीन ने अपनी जान की बाजी लगा दी मेरे भाई, अपनी जवानी अपनी जिंदगी पूरी की पूरी अल्लाह के दीन की खिदमत में गुजार दी है। आज हमें 10 मिनट का वक्त नहीं मिलता है हदीस पढ़ने पढ़ाने के लिए, आज हमें थोड़ा सा वक्त नहीं मिलता है सीखने सिखाने के लिए। कुर्बान जाइए हमारे सलफ पर। मेरे भाइयों, अगर मैं बयान करने लग जाऊं तो ऐसे कई मिसालें हैं, कई वाकयात हैं, लेकिन मैं अपनी बात को मुख्तसर कर रहा हूं। और 14वें पारे की एक आयत है, ताकि दोनों पारों का हक अदा हो जाए थोड़ा सा। 14वें पारे की एक आयत है जो पहली आयत है। अल्लाह ताला फरमाता है, रुबमा यवद्दुल लदीना कफरू लौ कानू मुस्लिमीन, कि ऐसा होगा कि क़यामत के दिन ये मुशरिकीन, ये काफिर ख्वाहिश करेंगे, तमन्ना करेंगे, काश मैं भी मुसलमान होता तो कितना अच्छा होता। जब ये जहन्नम की आग में जाएंगे, ये काही ख्वाहिश करेंगे, काश मैं भी मुसलमान होता तो कितना अच्छा होता। मेरे भाई, अहले इल्म ने, हमारे असातिज़ा ने और मुफस्सिरीन ने एक बात ये भी नकल फरमाई है, इस आयत का ताल्लुक तो क़यामत के दिन से है, लेकिन इसको दुनियावी एतबार से भी फिट करके देखो, ज़बरदस्त फिट होगी। वो इस माने में कि एक मुसलमान को चाहिए वो अपना किरदार ऐसा बनाए, अपना अख्लाक ऐसा बनाए, अपना कैरेक्टर ऐसा बनाए कि उसके अख्लाक को देख करके एक मुशरिक और एक काफिर कह उठे, काश मैं भी मुसलमान होता तो कितना अच्छा होता। मुसलमान को चाहिए कि अपने हाथ से, अपनी जात से, अपनी शख्सियत से किसी को तकलीफ ना पहुंचाए, मोहब्बतों का पैगाम आम करे, और एक गैर मुस्लिम जब मुसलमान को देखे रश कर बैठे, तमन्ना कर बैठे, काश मैं भी मुसलमान होता तो कितना अच्छा होता। मैं इस सिलसिले में सिर्फ एक वाकया सुनाकर बात ख़त्म कर रहा हूँ। मेरे भाई, मैं बंद कर दे रहा हूँ, नहीं तो आप कहेंगे बहुत ज़्यादा वक्त ले रहे हैं शेखात। वक्त ज़्यादा नहीं ले रहा हूँ, बल्कि एक वाकया सुनो। तमिलनाडु का एक वाकया है, तमिलनाडु का वाकया है। हमारे एक दोस्त ने वो वाकया हमसे ज़िक्र किया। उमराबाद में कहते हैं कि तमिलनाडु की एक बस में एक जोड़ा सवार हुआ, मियाँ बीवी सवार हुए। बीवी हमल से थी, बीवी हमल से थी और बस में सवार हुए। उनको हॉस्पिटल जाना था और जिस गांव से वो सवार हो रहे थे उस वहां पर बसें जो होती थी, हम भी जानते हैं पहले बसें वगैरह बहुत वक्फे वक्फे से मिला करती थी, और आज भी गांव देहात में जो बसें वगैरह होती हैं घंटे दो घंटे के बाद मिला करती हैं। तो वो बस में सवार हुए, मियाँ बीवी सवार हुए, बीवी हमल से थी और वो हॉस्पिटल लेकर जा रहा था। बस निकल पड़ी, थोड़ी दूर आगे बढ़ी, अब इस शख्स का नंबर आया टिकट लेने का, कंडक्टर से उसने पैसे दिए टिकट लेने के लिए। तो उसके पास 500 की नोट थी और उस नोट पर कुछ रंग लगा हुआ था, कलर लगा हुआ था। तो कंडक्टर ने वो नोट लेने से इनकार कर दिया, कहा कि ये नोट हमारे पास नहीं चलेगी, आप दूसरी नोट दीजिए। अब उस शख्स के पास 500 की नोट के अलावा दूसरी कोई नोट थी भी नहीं, उसके पास पैसे भी नहीं थे। उसने कहा कि सर मेरे पास तो नहीं है, यही नोट है, इसी से टिकट दे दीजिए। कहा कि नहीं, ये नोट नहीं चलेगा, अगर तुम्हारे पास नहीं है तो मैं बस रोकता हूँ, तुम यहाँ उतर जाओ। अब वो बीवी हमल से है, तड़प रही है, उसे हॉस्पिटल लेकर जाना है, वो ज़रा भी रहम नहीं खा रहा है, और बस में जितने लोग बैठे हैं कोई सब मंजर देख रहे हैं, और उसने बस रोकी, उस कंडक्टर ने बस रुकवाई और कहा कि आप नीचे उतर जाओ। मियाँ बीवी को दोनों बस से नीचे उतारने लगा। इतने में वहाँ पर एक मुसलमान शख्स बैठा हुआ था, एक मुसलमान नौजवान बैठा हुआ था, उसने कहा कि कंडक्टर साहब आप इनको नीचे मत उतारिए, इनकी जो भी कीमत है, जो भी टिकट का पैसा है, वो मैं मेरे जेब से दे देता हूँ, आप ये पैसा लीजिए, इनको टिकट दे दीजिए। मेरे भाई, उसने कुछ नहीं किया, बस सिर्फ टिकट ले लिया। वो मियाँ बीवी गैर मुस्लिम हैं,
उस शख्स को, उस मुसलमान नौजवान को बड़ी हसरत से देख रहे हैं, बड़ी मोहब्बत से देखने लगे और वो अफसोस कर रहे हैं, कहने लगे कि पूरी बस में हमारी बिरादरी के लोग बैठे हैं लेकिन किसी ने ये हिम्मत नहीं की, किसी ने हमारी मदद नहीं की, तुमने हमारी मदद की है। एक काम करो, अपने गांव का एड्रेस बोलो, अपना पता दे दो, हम तुम्हारे पते पर ये रकम वापस भेज देंगे। वो मुसलमान कहता है कि नहीं, रकम देने पहुंचाने की ज़रूरत नहीं है, बस मैंने ऐसे ही कर दिया है और ये हमें करना चाहिए, मदद करना हमारे इस्लाम में है, हमने ऐसे ही मदद कर दी है। वो कहता है अच्छा, वो पूछता अच्छा किस गांव के हो, तो उसने बताया फला गांव का रहने वाला हूँ, मुसलमान ने बताया फला गांव का रहने वाला हूँ और फला जगह पर मेरा जो है घर है। अब ये मियाँ बीवी चले गए, ये भी जुदा हो गया, एक डेढ़ महीने का अरसा गुजरा। ये मुसलमान शख्स कहता है कि अपने घर में बैठा हुआ था कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई, दरवाजा खोला तो वही जोड़ा उनके सामने नजर आया जो बस में सवार हुआ था और अब इनके गोद में एक नन्ना मुन्ना सा बच्चा भी है, बच्चे की विलादत हो चुकी है, एक लड़का गोद में है। अब उन दोनों को सामने देखा तो हैरान हो गया, पूछा क्या बात है, आप लोग यहां कैसे पहुंच गए? कहा कि आपने खाली गांव बताया था, हम बस आपका हुलिया चेहरा देखते देखते यहां पर पहुंच गए हैं। क्यों आए हैं आप, क्या मकसद है आपका यहाँ आने का? उसने पूछा, बस हम बस इसलिए आए हैं आपका नाम जानना चाहते हैं, आपका नाम क्या है? वो कहता है अरे सिर्फ मेरा नाम जानने के लिए तुम इतनी दूर से यहाँ आए हो? कहाँ के हाँ, हम आपका नाम इसलिए जानना चाहते हैं कि हमारे घर में लड़के की पैदाइश हुई है और आपका जो नाम है वही नाम अपने बच्चे का रखना चाहते हैं ताकि आप जैसा मेरा बेटा बने और जब कोई मुसीबत में परेशान गिरफ्तार हो तो जिस तरह आपने हमारी मदद की है हमारा बेटा भी ऐसे ही मदद कर सके, इसलिए मुझे आपका नाम चाहिए, हम अपने बच्चे का नाम वही नाम रखेंगे जो आपका नाम है। उसने अपना नाम बताया और उसने उन दोनों मियाँ बीवी ने कहा कि एक एहसान हम पर ये भी कर दीजिए, आप जिस मज़हब में हैं यानी इस्लाम में, हमें भी उस मज़हब में दाखिल कर दीजिए। दोनों मियाँ बीवी फौरन मुसलमान हो जाते हैं। मेरे भाइयों, रुबमा यवद्दुल लदीना कफरु लौ कानु मुस्लिमीन, कभी ऐसा होना चाहिए कि मुसलमानों तुम्हारा किरदार देख करके, तुम्हारा अखलाक देख करके, तुम्हारा कैरेक्टर देख करके एक मुशरिक और काफिर मजबूर हो जाए और उसे कहना पड़े कि मैं भी मुसलमान होता तो कितना अच्छा होता। ऐसे माहौल पैदा करो, ऐसा माहौल बनाओ, ये हम मुसलमानों की जिम्मेदारी है। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को ये सआदत नसीब फरमाए, अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته।